वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। अभी लेडीज़ बैच है हमारे पास। जो है वो इज्तिमाई तौर पर हम इनसे टेस्ट ले रहे हैं। ये वाले टेस्ट जो है वो इनके जो है वो इंडिविजुअल टेस्ट से अलग है। अलग टेस्ट भी हम इनके जो है वो ले रहे हैं, लेकिन अभी जो है वो इज्तिमाई टेस्ट है। बेटा रेडी हैं आप लोग? ठीक है, बुक्स दे रहे हैं, अभी देख लेते हैं कि आपका टेस्ट कौन सा है। अच्छा, मेरे ख्याल में आप BMC सेमी कॉलम पर जो है वो है। ठीक है बेटा, बुक्स आपको मुझे मिल चुकी हैं, लिहाजा आप स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, शुरू हो चुका है। लॉन्ग का आपका पैराग्राफ होना चाहिए। उंगलियां आपने होम रो पर ही रखना होती हैं, लेकिन अभी जैसे हैं लिख दें, फिर इसको देखते हैं। गुड, शाबाश। जी वेरी गुड। आयशा रमज़ान ने सबसे पहले अपना कोड कंप्लीट कर दिया है, 59 स्कोर है। बेटा मुझे बताएं मिस्टेक्स कितनी हैं? 12। सारी ठीक की हैं आपने जी। अच्छा, टाइम कितना स्पेंड हुआ है? 1 मिनट 1 सेकंड। 1 सेकंड, शाबाश बेटा। सर नोट हमने कर दिया जी। बेटा लिशमा ने भी जो है वो टाइपिंग कर दी है। मुझे स्कोर दिखाइए। 48। 48। ये आयशा रमज़ान से जो है वो स्कोर कम है। मिस्टेक्स कितनी है बेटा? सर 20 मिस्टेक्स हैं। टाइम 117। 117। ठीक है, शाबाश। महविश, वेरी गुड बेटा। महविश का स्कोर भी इम्प्रूव हुआ लगता है। ये है जी 42। मिस्टेक्स इनकी हुई हैं 7 और टाइम स्पेंड हुआ है 1 मिनट 24 सेकंड। वेरी गुड बेटा, ठीक है। इससे ये तो है कि आपके जो है वो स्कोर इम्प्रूव हो रहे हैं पहले से। अगला टेस्ट जो है वो ज़ाहिर है हमारा जो है वो अलग बच्चों का होगा, तो उसके लिए आपकी तैयारी ज़्यादा होनी चाहिए। ठीक है जी, थैंक यू।